Should you get a hearing test done for your baby right at birth? Let's understand. Out of every 1,000 babies born in India, at least 5 to 6 have some level of hearing loss. और अगर वो hearing loss birth पे या soon after birth नहीं पिक होता है तो फिर वो डिटेक्ट होता है जब बच्चा 1.5-2 years का होता है. तब तक जो क्रिटिकल पीरियड है स्पीच और लैंग्वेज डेवलपमेंट का, कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलपमेंट का, सोशल स्किल्स डेवलपमेंट का, वो क्रिटिकल पीरियड निकल जाता है. सो इट इज बेस्ट टू गेट योर चाइल्ड स्क्रीन राइट एट बर्थ थ्रू अ सिंपल टेस्ट known as OAE, Otoacoustic Emissions. It's a simple test, relatively inexpensive. इसमें कुछ नहीं होता है. बच्चे के कान में एक माइक्रोफोन इंसर्ट करा जाएगा, उसमें एक साउंड प्ले होगा और उस साउंड का एको जो बच्चे के कान से आता है उसको मेजर किया जाता है. OAE करवाना और भी ज़रूरी हो जाता है अगर हमारा बच्चा प्रीमेच्योर है, नर्सरी में रहा है या मदर को कुछ इन्फेक्शंस रहे हों प्रेगनेंसी में.